हेलो दोस्तों, देखिए मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर दिया दोस्तों। देखिए साइकिल का ई साइकिल किट दोस्तों। देखिए इसका प्राइस दोस्तों मुझे पड़ा, देखिए दोस्तों इसका प्राइस कहाँ पर है, यहाँ पर देखिए दोस्तों। फ्लिपकार्ट से मैं इसको परचेस किया दोस्तों। देखिए इसका प्राइस बहुत ही भारी है दोस्तों। तो दोस्तों इसको मैं आप लोगों को अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ दोस्तों, इसका अंदर क्या क्या मिलता है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं इसको काट लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, इधर से काट देता हूँ। धीरे से दोस्तों इसको काटता हूँ, लेट होता है दोस्तों। देखिए इसके अंदर दोस्तों खुल चुका हूँ मैं बॉक्स। तो देखता हूँ क्या है सेफ्टी के लिए। तार वगैरह है दोस्तों। देखिए साइड में रख देता हूँ। तो देखिए ये बार ब्रेक है दोस्तों, दो देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों है दोस्तों, देखिए ये है पिकअप है दोस्तों। देखिए हैंडल में लगाता है, साइड में रख देते हैं दोस्तों। देख सकते हैं, देखिए तो जरा दोस्तों। देखिए ये चेन है साइकिल का, लगाना पड़ेगा दोस्तों चेन। 1 मिनट काट के दिखाता हूँ दोस्तों। लगा दी तो देखिए चेन, इसको मैं साइड में रख देता हूँ। इसके बाद देख सकते हैं दोस्तों मोटर 24 वोल्ट का मोटर दोस्तों। देखिए देख सकते हैं दोस्तों। इसको साइड में रख देता हूँ। इसके बाद देखिए दोस्तों ये चार्जर है, काट के आप लोग को दिखाता हूँ। देख सकते हो दोस्तों चार्जर, इस तरह का आपको चार्जर मिलेगा इस किट के साथ। ये चार्जर का इसको मैं साइड में रख देता हूँ। इसके बाद दोस्तों देखिए ये मोटर का लगाने समय लगता है दोस्तों साइकिल पर। इसको साइड में रख देता हूँ। नाट वगैरह दोस्तों देख सकते हैं। उसके बाद क्या है देखिए, उसके बाद एक फ्यूल है दोस्तों। देखिए इस फ्यूल आता है,
उसके बाद क्या है, कंट्रो कंट्रो कंट्रोल कंट्रो ये कंट्रोलर कंट्रोल कंट्रोल और काट दी कंट्रोलर। ये एक कंट्रोलर है। तो देखिए कंट्रोलर ये है। जानो ना नहीं। इसके अंदर क्या है मुझे मालूम नहीं चलो देखते हैं। क्या है। क्या है दोस्तों, ओ लाइट लाइट दोस्तों, लाइट। अच्छा बहुत लार्ज है। और हॉर्न इतना बड़ा दोस्तों, ये हॉर्न और लाइट दोस्तों देख सकते हैं। इधर चाबी, जो वायर है दोस्तों, इसका हॉर्न का माइक यहाँ पर है। यहाँ पर बैटरी का चार्ज कितना है वो दिखाएगा दोस्तों। इसको मैं साइड में रख देता हूँ। और एक है चाबी, लेकिन चाबी का या क्या है, चाबी दोस्तों, यहाँ पर देखिए चाबी। इसको ऑन ऑफ करते हैं इस तरह का ऑफ ऑन दोस्तों, देख सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। इसको जोड़ते हुए आपको एक वीडियो बनाऊंगा दोस्तों। थैंक यू।